जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जो मंत्रा में। दोस्तों, अगर चैनल पे पहली बार पधार रहे हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। क्योंकि दोस्तों शिक्षा, रोजगार और आपके मौसम से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट होती है तो हम आपके लिए सबसे पहले लेके आते हैं। दोस्तों, खासकर मौसम से संबंधित फल की अपडेट हम आपके लिए लाते रहते हैं। आप लोग हमको कमेंट करके भी पूछ सकते हो कि हमारे इलाके का या आपके इलाके का कैसा मौसम रहने वाला है, तो हम आपको कमेंट के ज़रिए आपका रिप्लाई दे करके आपको ज़रूर बताएंगे कि आपके मौसम का आने वाले 48 या 24 घंटे में कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, मौसम से संबंधित हम आपको पल अपडेट प्रोवाइड करवाते रहेंगे। आप कमेंट करके भी बता सकते हो कि आपके एरिया में एक्चुअली होता है क्या। हम स्टेट वाइज आपका बताते हैं कि कैसा मौसम रहेगा, लेकिन आपके अलग अलग रीजन में कहीं पे बारिश हम बताएं मौसम विभाग अलर्ट होता है, लेकिन कई बार करवट बदल लेता है जिसकी वजह से नहीं हो पाता है। तो आप कमेंट करके हमको बता सकते हो आपके इलाके में बारिश, आंधी, तूफान जो कुछ भी आए प्लीज़ ज़रूर बताएगा, जिससे दूसरों को भी आपके साथ ही डिस्ट्रिक्ट या स्टेट्स में आपका कितनी तेज़ी से वो बढ़ रहा है तूफान हम बता सकें। तो देखते हैं कैसा रहने वाला है 18 मई तक का आपका मौसम का हाल। वेदर, बारिश से गिरा 5 डिग्री पारा, जाने 18 मई तक मौसम विभाग की भविष्यवाणी। नई दिल्ली, एक अन्य पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से दिल्ली और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र समेत पूरे उत्तर भारत में मौसम की मिजाज बदल गया है और 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चली हवाओं के साथ बुधवार सुबह तेज हुई बारिश से दिल्ली एनसीआर के मौसम का मिजाज पूरी तरह आपका बदल के रख दिया है। वहीं भारतीय मौसम विभाग ने बृहस्पतिवार को भी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली और एनसीआर में बारिश होने की संभावना जताई थी और बृहस्पतिवार सुबह चल रही ठंडी हवाओं के ने लोगों को काफ़ी राहत भी दी। मौसम विभाग के मुताबिक बृहस्पतिवार को न्यूनतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस जबकि अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। हल्की हवाएं चलने और दिन भर आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है, जो चढ़ते पारे और चिलचिलाती धूप से लोगों को राहत दिलाएंगे। शनिवार से फिर बढ़ेगा तापमान, होगी परेशानी। वहीं स्काई मेट वेदर के मुख्य मौसम वैज्ञानिक महेश पलावत के अनुसार बुधवार को सुबह से समय हुआ मौसमी बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के असर से भी था और बृहस्पतिवार और शुक्रवार को भी पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से ही ऐसा मौसम बना रहेगा। दिल्ली एनसीआर के कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश हो सकती है और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा भी चल सकती है। इस बीच अधिकतम तापमान 35 से 36 डिग्री रह सकता है। हल्की बूंदाबांदी के बीच तापमान कम ही रहेगा और शनिवार से तापमान फिर बढ़ना शुरू हो जाएगा। एयर क्वालिटी में हुआ सुधार, बुधवार सुबह हुई बारिश के चलते राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में गुरुग्राम, फरीदाबाद, नोएडा, वल्लभगढ़, सोहाना और सोनीपत, रेवाड़ी, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद, मेरठ, बुलंदशहर में भी प्रदूषण में कमी देखने को मिल रही है। वहीं वायु गुणवत्ता में सुधार देखने को मिला है। बुधवार को न्यूनतम तापमान 24.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जो मौसम के औसतन तापमान से 1 डिग्री सेल्सियस कम है। आर्द्रता सुबह 8:30 बजे से 82% दर्ज की गई और पालम और लोधी रोड वेधशालाओं में क्रमशः 1.8 और 1.5 मिलीमीटर वर्षा भी दर्ज की गई थी। बुधवार को तेज धूप और गर्मी से जूझ रही दिल्ली वासियों को बदली फिजा से खासी राहत मिली है और पहले तेज झोंकेदार हवा चली और बाद में बारिश के सुहावने मौसम का एहसास करवाया। इस दौरान काली घटा छाने से एकाएक अंधेरा भी हो गया और वाहन चालकों को हेडलाइट जलानी पड़ी। बृहस्पतिवार को भी मौसम का ऐसा ही मिजाज बना रहा और अलबत्ता शनिवार से गर्मी फिर से पकड़ने लगेगी। जानकारी के मुताबिक बुधवार सुबह 7 बजे के लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चली हवा ने ठंडक का एहसास कराया और सड़कों पर चल रहे ट्रैफिक को भी इसी की वजह से धीमा होना पड़ा। 7:30 बजे से आसपास मौसम ने करवट ली। घने काले बादल छाने की वजह से अंधेरा बढ़ने लगा। इसके बाद बारिश शुरू हो गई। इस दौरान ठंडी हवा ने दिल्ली वासियों को गर्मी से खासी राहत दिलाई और बारिश शुरू हुई तो कहीं झमाझम फुहारों के रूप में और कहीं झमाझम बरसी। हालांकि बाद में मौसम साफ हो गया। इस बात का अलग है कि गर्मी के तेवर दिन भर ढीले ही बने रहे। कहीं जानकारी सामने आई है कि इस साल दक्षिण पश्चिम मानसून सीजन में औसतन की 93% बारिश होने की उम्मीद है, जो कि औसत से कम है। और स्काई मेट ने बुधवार को यह दावा भी किया है कि वहीं मौसम विभाग ने भी माना है कि इस साल मानसून कुछ दिनों में ही देरी से केरल पहुंचेगा और जाहिर है कि यह कमजोर मानसून नई सरकार के लिए एक बड़ी चुनौती भी साबित हो सकता है। स्काई मेट के बुधवार को दावा किया कि इस साल दक्षिण पश्चिमी मानसून के दौरान पिछले 10 साल के औसत से बस 93% बारिश होगी। इसके पहले मौसम विभाग
विभाग ने मानसून में औसत की 96% बारिश का पूर्वानुमान व्यक्त किया था, वो यह भी अनुमान जताया जा रहा है कि इस साल केरल में मानसून 5 दिन की देरी से पहुंचेगा। इस साल मानसून 6 जून तक केरल पहुंचेगा, सामान्य स्थिति में 1 जून तक पहुंचेगा और इस बार मानसून की चाल सुस्त भी बताई जा रही है। तो आपने देखा मौसम का कैसा हाल रहने वाला है और मानसून के बारे में हमने आपको बताया कि मानसून कब तक आपका पहुंच जाएगा। मौसम विभाग से संबंधित आपको कोई भी डाउट होता है प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर मिलेगा। और मौसम से संबंधित पल पल के वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।